हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, वीडियो का टाइटल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि हम यहाँ पे अनबॉक्स एंड रिव्यू करने वाले हैं एक मोबाइल होल्डर को। तो जैसा आप देख सकते हैं कि ये वही मोबाइल होल्डर है जिसको मैंने यहाँ पे अमेज़ॉन से मंगाया है। तो चलिए जल्दी से कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसमें क्या कुछ है खास। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे मंगाई, ये है टैक्स इनवॉइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मुझे पड़ा है तकरीबन 155 रुपीज़ का। और ये है कुछ सिंपल सी पैकेजिंग। तो चलिए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो आप देख सकते हैं इसके बॉक्स पे लिखा हुआ है अटैच टू एनी स्टैंडर्ड मोनोपॉड फॉर रिकॉर्डिंग वीडियोज़ एंड टेकिंग पिक्चर्स, विल ऑल्सो अटैच टू मिनी मोनोपॉड्स, कॉम्पैक्ट टू कैरी एंड ईजी टू यूज़, स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी। और यहाँ आप देख सकते हैं ये है यूनिवर्सल मोनोपॉड फ़ोन माउंट। इसकी एक्चुअल प्राइस है 399, मुझे अमेज़ॉन से जाकर पड़ी है 155 का। तो चलिए खोल लेते हैं जल्दी से इसको। जैसा आप देख सकते हैं ये वही मोबाइल होल्डर है जिसको मैंने मंगाया था अमेज़ॉन से। तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं इस मोबाइल होल्डर की। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको 2 स्क्रू गेज दिए गए हैं। इस होल्डर की सबसे खास बात यही है, इसमें आप इसको एक खड़े पे भी हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों तरीके से आप लगा सकते हैं। यहाँ पे आपको 2 स्क्रू गेज दिया गया है। यहाँ आप साइड में देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे हम्बल की ब्रांडिंग दी गई है। उसके बाद इस होल्डर की एक खास बात यह है कि इसमें आपको बैक पे रबड़ दिया गया है, जिसकी मदद से आपका मोबाइल जो कि बैक से स्क्रैच नहीं होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो यूजेस है बहुत ही सिंपल है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही कि मैं अपना एक मोबाइल यहाँ पे लगाता हूँ, इसको जैसे मैं उठा के यहाँ पे लगाता हूँ तो ये देख सकते हैं मेरा मोबाइल पूरी तरीके से लॉक हो चुका है। अब ना ये इधर जाएगा ना इधर, और पूरी तरीके से इसको यहाँ पे होल्ड करके रखा है। तो इसमें आपका फ़ोन जो है बिल्कुल सुरक्षित और बहुत ही आसान तरीके से आप लगा सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसको ईजिली स्ट्रेच कर सकते हो। ये 6 इंचेस तक के मोबाइल को स्ट्रेच करके आप यहाँ पे लगा सकते हो। इसका जो प्लास्टिक का मटेरियल लगा है बहुत ही हार्ड और बहुत ही अच्छा है। इसकी मदद से आप आसानी से अपने मोबाइल को अपने ट्राइपॉड के साथ होल्ड अपने लगा सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप एक नई यूट्यूबर हो और आप सोच रहे हो मोबाइल होल्डर ख़रीदने के बारे में, तो आप इस मोबाइल होल्डर के साथ जा सकते हो, हम्बल के इस मोबाइल होल्डर के साथ। ये बेस्ट बजट मोबाइल होल्डर है। बिल्कुल भी आप कंफ्यूज ना हों, आप जाके इसको ख़रीद लीजिए। ये आपके लिए बिल्कुल सूटेबल होगा। अगर आप एक नए यूट्यूबर हो, मैंने यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से जाके इसको डायरेक्टली ख़रीद सकते हो। तो दोस्तों बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे इस वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।